हेलो माय डियर फ्रेंड, वेलकम टू विद्यालय। आप सभी को मेरे इस यूट्यूब चैनल विद्या में स्वागत है। आज मैं कुछ इम्पोर्टेंट सीरीज स्टार्ट करने वाला हूँ जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये एसएससी के लिए भी इम्पोर्टेंट है एंड एज वेल एज रेल के लिए भी इम्पोर्टेंट है। आने कमिंग एग्ज़ाम सबसे वाइटल है रेल एएलपी एंड ग्रुप डी। एंड कमिंग है आपका एग्ज़ाम सीएचएसएल एंड ऑल्सो है आपका स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। ये सारे के लिए इम्पोर्टेंट है। ठीक है, तो ये मैं डिस्कस करूँगा कुछ जीके, इम्पोर्टेंट जीके, जो कि आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट हो सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्या दिया गया है? द गुड गवर्नेंस डेज was सेलिब्रेटेड इन द डे। अच्छा, कौन सा दिन में गुड गवर्नेंस डे सेलिब्रेट किया जाता है? यह है 25th, ओके, दिसंबर एवरी ईयर। क्यों सेलिब्रेट किया जाता है ये आपको पता ही होना चाहिए। इस दिन अटल बिहारी वाजपेयी जी का जन्मदिन होता है, इसलिए इस डेट को सिलेक्ट किया जाता है। एज वेल एज एक क्रिसमस डे भी हम लोग इस दिन मनाते हैं। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है? द यूएनए हेडक्वार्टर का है, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यूयॉर्क सिटी। ये हेडक्वार्टर वगैरह जो है ये आप याद रखिएगा, ठीक है, ये क्वेश्चन में पूछ सकता है। सो यहाँ मैं एक ही बोला बताया बताया हूँ, ठीक है। ये क्या है? न्यूयॉर्क, इसके बारे में बताया गया है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट, प्रेस डिपेंड ऑन, सॉरी, प्रेशर डिपेंड ऑन, प्रेशर किसके ऊपर, किसी चीज का दबाव किसके ऊपर डिपेंड करता है? ऑब्वियसली फोर्स एंड सरफेस टेंशन का ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। सरफेस एरिया के ऊपर डिपेंड करता है, फोर्स एज वेल एज सरफेस एरिया के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। नाउ डिस्टेंस ऑफ नॉर्मल आई, एक आदमी कितना डिस्टेंस तक देख सकता है? ओनली 6 मीटर तक एक आदमी खाली आंखों से देख सकता है, फ्रेश। ओके, नाउ नेक्स्ट, द वेस्टर्न एजुकेशन वाज इंट्रोड्यूस बाय, वेस्टर्न एजुकेशन किसने इंट्रोड्यूस किया था इंडिया में? तो टीबी क्या दिया है? मैकुलरी इन इंडिया बाय द हेल्प ऑफ राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन रॉय के हेल्प से इन्होंने विस्तारित किए थे, ठीक है। नाउ आते हैं नेक्स्ट, हेडक्वार्टर ऑफ नेशनल स्पेस सोसाइटी। ओके, इसका भी हेडक्वार्टर कहाँ है? वाशिंगटन डीसी पे है, ठीक है, वाशिंगटन डीसी। ओके, नाउ नेक्स्ट आते हैं क्या? बायोस का फुल फॉर्म क्या था? ये कंप्यूटर से सवाल है, ठीक है, ये सिंपल है, बेसिक इनपुट आउटपुट यूनिट बोलते हैं इसको। ओके, नाउ नेक्स्ट आते हैं, शिमला अग्रीमेंट कब हुआ था और किसके बीच पे हुआ था? ठीक है, शिमला अग्रीमेंट हुआ था इंडिया एंड पाकिस्तान के बीच में। इंडिया की तरफ से रिप्रेजेंटेटिव कौन थी? इंदिरा गांधी जी। और पाकिस्तान की तरफ से कौन था? जुल्फिर अली भुट्टो। कब हुआ था? 1972 में हुआ था, ठीक है। नाउ नेक्स्ट आते हैं, योगिनी कल्ट इज रिलेटेड टू उड़ीसा, ठीक है, ये किसी का नाम है, ठीक है। ये कहाँ से रिलेटेड है? उड़ीसा से रिलेटेड है। नाउ नेक्स्ट आते हैं, नंबर 10, क्या दिया गया है? वीकली मैगजीन यंग इंडिया वाज स्टार्टेड बाय, कौन स्टार्ट किए थे? महात्मा गांधी जी, ठीक है। यंग इंडिया महात्मा गांधी जी द्वारा स्टार्ट किया गया था। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या दिया गया है? इथाइल मर्कैप्टन, ये क्या है? एक्चुअली में क्या होता है, जब गैस सिलेंडर लीक होता है तो उसमें से कुछ गंध नहीं, एक्चुअली में गैस का गंध नहीं रहता है, बट हम लोग क्या करते हैं, इथाइल मर्कैप्टन मिक्स करते हैं उसके ऊपर, जो कि एक खुश गंध आए, जिससे पता चले कि गैस लीक हुआ है। तो सिलेंडर में कौन सा गैस मिलाया जाता है गंध आने के लिए? इथाइल मर्कैप्टन। ओके, नाउ नेक्स्ट हो रहा है, चिकन पॉक्स के लिए कौन सा वायरस मतलब जिम्मेदार है? वेरिसेला जोस्टर, ठीक है, ये वायरस सबसे इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इस वायरस की वजह से, वेरिसेला जोस्टर की वजह से चिकन पॉक्स होता है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट, द फर्स्ट कॉमनवेल्थ गेम
इन इंडिया टुक प्लेस इन द ईयर, कौन सा ईयर में हुआ था? सबसे पहले तो इंडिया में ही हुआ था, ठीक है, इंडिया में हुआ था। और कब हुआ था? 2011 2010, सॉरी 2010 में सबसे पहले हुआ था। कहाँ? दिल्ली में। नाउ अब आते हैं नेक्स्ट सवाल में। क्या दिया गया? 1 रुपीज नोट में किसने साइन किया? किसका साइन होता है? फाइनेंस सेक्रेटरी का होता है, ठीक है। 1 रुपीज नोट में किसका साइन होता है? फाइनेंस सेक्रेटरी का। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट। मैंने यहाँ 20 क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो डिस्कस किया हूँ कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ठीक है। गोदावरी, देखिए गंगा सबसे बड़ा रिवर है लॉन्गेस्ट में, देन उसके बाद क्या है? गोदावरी है, ठीक है। तो यही पूछा गया है। तो विच वन इज द सेकेंड लार्जेस्ट रिवर इन इंडिया? तो ऑब्वियसली गोदावरी, दक्षिण गंगा भी इसको कहते हैं, ठीक है। नाउ नेक्स्ट 16 नंबर क्या दिया है? आरटीआई, आरटीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट, ओके। तो इसको कब इम्प्लीमेंट किया गया था? 2005 में। किसके द्वारा? कांग्रेस गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है, कांग्रेस के द्वारा किया गया था। नाउ नेक्स्ट, तो अब ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रुपीज जो सिंबल है, सिंबल ऐसा होता है रुपीज का, ठीक है, इस तरह से होता है देखने में। तो ये कब इंट्रोड्यूस किया गया था? ये 2010 में इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है। नाउ नेक्स्ट 18 नंबर क्या दिया गया है? एनी बेसेंट वाज द फर्स्ट वोमेन प्रेसिडेंट ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस। तो एनी बेसेंट क्या थी? सबसे पहला इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रेसिडेंट थी। नाउ सानिया नेहवाल ओन द फर्स्ट ओलंपिक मेडल इन बैडमिंटन, ठीक है, सबसे पहला बैडमिंटन में इनको मिला था सानिया नेहवाल को, ठीक है। नाउ नेक्स्ट 20 नंबर आज का लास्ट सवाल है, ठीक है। द वॉर बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, ठीक है, कारगिल, कारगिल जो हुआ था 1998 पे, ये सबको पता ही होगा, ठीक है। तो वो एक स्पेशल नाम दिया गया था, ठीक है, उसका नाम क्या है? ऑपरेशन विजय। तो ऑपरेशन विजय किसके लिए था? कारगिल के लिए था, ठीक है फ्रेंड। अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा एंड अपने दोस्तों के साथ सब्सक्राइब करिएगा। और यहाँ एक बेल आइकन दिखाई पड़ रहा है, तो प्लीज़ बेल आइकन क्लिक करिए लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। थैंक यू फ्रेंड, थैंक यू वेरी मच। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।